नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बेस्ट मेडिसिन फॉर कफ, यानी एक बहुत ही अच्छी खांसी की सिरप के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना। इस सिरप के बारे में आज हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। ये सिरप कैसे काम करती है, इसके फायदे क्या क्या होते हैं, क्या क्या नुकसान होते हैं और कितनी डोज मरीज को लेनी चाहिए, इन सब बातों के बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें। मेरा नाम शिवपाल कुमार है, मैं एक फार्मासिस्ट हूँ। यदि आप भी हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे अस्थकाइंड डीएक्स सिरप के कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें 3 ड्रग्स का कॉम्बिनेशन मिलता है। पहला इसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फाइन हाइड्रोब्रोमाइड, दूसरा है इसमें क्लोरफेनारामाइन मेलिएट, इसमें तीसरी ड्रग है फिनाइल इफिरिन हाइड्रोक्लोराइड। ये 3 ड्रग्स का कॉम्बिनेशन है, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है और इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं। तो इसके बारे में आगे बताने वाले हैं। और इसकी कंपनी के बारे में बात की जाए तो लाइफ स्टार कंपनी का ये ब्रांड है, ये मैनकाइंड कंपनी का ही एक डिवीजन है। अब हम बात कर लेते हैं इसके फायदे के बारे में, इसके यूजेस के बारे में। तो ये सिरप खांसी जुकाम को ठीक करती है, इसके साथ साथ ये नाक बंद की प्रॉब्लम को दूर करती है। छींके आना, ईचिंग होना, कॉमन कोल्ड फ्लू से जो एलर्जी होती है उसको भी ये ठीक करती है। तो ये इसके फायदे होते हैं। इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फान है ये कफ सप्रेसेंट का काम करता है, यानी ये कफ को सप्रेस करता है, उसको दबाता है। और जो दूसरा इसमें क्लोरफेनारामाइन मेलिएट, ये एंटी हिस्टामाइन का काम करता है, यानी ये एलर्जी को ठीक करता है, जैसे छींके आना, नाक बहना, आंखों से पानी आना, इस प्रकार की प्रॉब्लम को ये ठीक करती है। और जो उसमें तीसरी ड्रग है फिनाइल इफिरिन, ये डीकंजेस्टेंट का काम करती है, यानी कभी कभार पेशेंट की नाक बंद हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उसको भी ये ठीक करती है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, कितनी डोज पेशेंट को दी जाती है। तो नॉर्मली इसको 5 ml से 10 ml दिन में 3 बार दिया जाता है, लेकिन इसका यूज करने से पहले आपको डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि हर पेशेंट की मेडिकल कंडीशन अलग अलग होती है। जैसे पेशेंट का वजन कितना है, पेशेंट का एज क्या है, पेशेंट की मेडिकल कंडीशन क्या है, रोग की गंभीरता कितनी है, इस पर डिपेंड करती है डोज। इसलिए डोज के लिए आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो इस मेडिसिन के कुछ साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे एंजाइटी की प्रॉब्लम होना, सीजर की प्रॉब्लम होना, यूरिनेशन की प्रॉब्लम होना, यानी पेशाब करने में कठिनाई होना, हेडेक होना यानी सिर दर्द होना, चक्कर आना, नींद आना, गला सूखना, नोजिया की प्रॉब्लम होना, भूख न लगना, इस प्रकार के साइड इफेक्ट इस सिरप से देखने को मिल जाते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इस सिरप के प्रिकॉशंस के बारे में। इसका यूज करने से पहले आपको क्या क्या प्रिकॉशंस ध्यान में रखनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको इसका यूज करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लेना चाहिए। यदि कोई पेशेंट अस्थमा का पेशेंट है और वो इस सिरप का यूज करता है तो उसको इससे कोई ज्यादा फायदा नहीं मिलता है, इसलिए उसको ध्यान रखना है। अस्थमा के केस में इस सिरप का यूज नहीं करना चाहिए, इसकी जगह और दूसरी सिरप आती हैं उनका यूज करना चाहिए। नेक्स्ट है हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों को इसका यूज नहीं करना चाहिए। जो पेशेंट बीपी के पेशेंट हैं, जिनका ब्लड प्रेशर बढ़ता है, तो ऐसे पेशेंट को इसका यूज नहीं करना चाहिए, नहीं तो इससे और भी ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। नेक्स्ट है किडनी के मरीजों को और जो लीवर के मरीज होते हैं उनको भी इसका यूज नहीं करना चाहिए, या डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करना चाहिए। प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में भी डॉक्टर की सलाह से ही इसका यूज करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, और इसी तरह की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।